हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे कड़क नींबू की चाय। इसे बनाने के लिए एक पैन ले लेंगे, 1 कप पानी डाल देंगे और गैस के हाई फ्लेम पे इसे रख देते हैं। अब इसमें 1 चम्मच चाय पत्ती ऐड कर देंगे, 1 चम्मच गुड़ ऐड कर देंगे। गुड़ की जगह आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं। अब मसाले ऐड करेंगे। हमने अदरक ले लिया है, 2 इलायची ले लेंगे, 3-4 लौंग ले लेंगे, 3-4 हम काली मिर्च ले लेंगे, दालचीनी ले लेंगे, अच्छे से कूट लेंगे। ये हमारे मेंटल स्ट्रेस को कम करने में भी फ़ायदेमंद है, वेट लॉस में भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमने सारे मसाले कूट लिए हैं और उसमें हम ऐड कर देंगे 3-4 तुलसी पत्ती हम ऐड कर देंगे और 5 मिनट के लिए अच्छे से हम पका लेते हैं। जब अच्छे से पक जाए तो हम इसको छन्नी की सहायता से छान लेंगे। ये हमारे वैसे भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। ऐसे पीने से हमारी कफ और खांसी बिल्कुल ही दूर हो जाती है, तो इसे हम ऐसे भी पी सकते हैं। अब इसमें हम नींबू ऐड करेंगे, तो हमने 1 चम्मच हम नींबू ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। कड़क नींबू की चाय बनकर तैयार हो गई है। प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बाय गाइस।